CPM-4 mg टैबलेट विभिन्न एलर्जी की स्थिति के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली एंटी एलर्जिक दवा है। ये नाक बहने, छींकने, खुजली और आँखों से पानी बहने जैसी समस्याओं से राहत देता है। अगर दोस्तों हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं मुंह में सूखापन, नींद आना, भूख में कमी, मिचली आना। ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं और ये बेसिकली एलर्जी में यूज़ की जाती है।